बारिश की हल्की बूंदें गांव के खेतों पर गिर रही थी। आरिफ, छोटा सा लड़का, अपनी माँ के साथ खेत में खड़ा था। वो देख रहा था किसान मेहनत से जमीन जोत रहे हैं। आरिफ के मन में सपना उभरा, वह भी बड़ा होकर जमीन से प्यार करेगा। अचानक वो एक घायल चिड़िया देखता है। वो उसे धीरे से पकड़कर अपने कपड़ों में लपेटता है। चिड़िया की आंखों में धन्यवाद झलक रहा था। आरिफ ने सोचा, छोटे काम भी बड़ा फर्क ला सकते हैं। धीरे धीरे सूरज की किरणों ने गीले खेत को सुनहरा कर दिया और आरिफ के चेहरे पर मुस्कान खिल उठी।